हज़ुल्लिशा रज़ीम बसमीम आप सब पर सलामती हो और अल्लाह की रहमतें और बरकतें हों आज कल सूरज आग उगल रहा है शदीद गर्मी के नतीजे में हीट स्ट्रोक का बहुत ख़तरा है यानि लू लगने का हीट स्ट्रोक यानि लू लगना एक ख़तरनाक तबी हालत है जो उस वक्त पैदा होती है जब जिसम का दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अमूमा एक सौ चार फारन हाइट और जिसम ठंडा होने में नाकाम हो जाता है जिसके नतीजे में ये दिमाग और दूसरे अज़ा को नुकसान पहुँचा सकता है इसके इसब क्या हैं ये कैसे होती है हीड स्ट्रोक या लू लगना तेज़ धूप या गर्मी में ज़्यादा देर तक रहना शदीद जिसमानी मशक्क़्त खूस गर्मी में वर्जिश करना या जो बाज़ नौजवान खेलते हैं वो साथ पानी का इस्तेमाल नहीं करते और धूप में रहने से मज़बूत होने के बावजूद उनका नुकसान हो जाता है पानी की कमी डिहाइड्रेशन इसमें हर इंसान की ज़रूरत मुख्तलिफ हो सकती है और बास को बाज़ बीमारियों की वजह से डॉक्टर्स पानी ज़्यादा पीने से रोकते भी हैं मगर जो सेहतमंद हैं उनके लिए इन दिनों में आठ दस या बारह गिलास तक का पानी पीना ज़रूरी है और ख़ास तौर पर वो लोग जो बाहर धूप में निकलते हैं पसीना ज़्यादा आता है नमकियात खारिज होती हैं उनके लिए बहरहाल सादा पानी या अगर कोई अमर माने नहीं तो वो शिकन शिकंदबीन पी सकते हैं नमकीन और उसमें थोड़ी सी चीनी भी जो चीनी बज़ाहिर नुकसानदेह है लेकिन हल्का सा उसका टच देना है ताकि उसके नतीजे में नमकियात की कमी उनकी पूरी हो जाए और ज़्यादा भारी कपड़े पहनना जो जिस्म की हरारत को बाहर ना निकलने दें वो भी इसका सबब बनता है कि इसके नतीजे में हीट स्ट्रोक के बाद असर आते हैं फिर अल्कोहल या नशा व अशिया का इस्तेमाल है इसी तरह काफ़ी या चाय मिर्च मसाले मुरगन गज़ाओं का ज़्यादा इस्तेमाल इन दिनों में ख़ास तौर पर तरक करना चाहिए और कभी कभी ये चीज़ें इस्तेमाल की जा सकती हैं कॉफी तो सर्दियों में ही लेनी चाहिए लेकिन जो मुरगन गज़ाएँ हैं उनमें बहुत गैप देने की ज़रूरत है वरना ये ज़्यादा नुकसान कर सकती हैं कुछ अद्वियात भी हैं जो इन दिनों में जिसम की अंदरूनी हालत को मुतासर करती हैं इसी तरह उम्र रसीदा अफराद बच्चे और मरीज़ ज़्यादा ख़तरे में होते हैं और जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि खिलाड़ी भी अगर अपना ख्याल नहीं रखते तो मज़बूत होने के बावजूद ख़तरे में अब यह है किमत इसके क्या हैं कैसे पता चले कि हमें हीट स्ट्रोक हो गई है तो उसका एक तो मैंने बताया कि जिसमानी दर्जा हरारत का बहुत ज़्यादा बढ़ जाना दूसरा गर्म और खुश जल्द जिसमें कभी कभी पसीना भी आ सकता है लेकिन खुशकी हो फिर जहनी कैफियत में तब्दीली उलझन बेहोशी या गंदूदगी की कैफियत दिल की धड़कन और सांस का फूलना तेज़ हो जाना सर दर्द नज़ला ज़ुकाम छीकें बुखार मतली या उल्टी और बाद सूरतों में बाज को लूज़ मोशन डायरिया और पेट में दर्द भी हो जाता है फिर वीकनेस से कमज़ोरी से पटों में दर्द और जिसम में भी दर्दें शुरू हो जाती हैं बेहोशी या होश खोना वग़ैरह अगर इनका बर वक्त इलाज ना हो तो फालज या हार्ट अटैक के चांसेस भी बढ़ जाते हैं और फिर वफात भी हो जाती है इसलिए इन पर नज़र रखनी चाहिए और शुरू में ही इनको कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए ऐसी सूरत में जब हीट स्ट्रोक हो जाए या लू लग जाए तो फिर हमें क्या करना है उसके लिए फ़ौरी तौर पर एम्बुलेंस का इंतज़ाम किया जाए और किसी तिबी मदद के लिए हॉस्पिटल जो करीब तीन है वहाँ मरीज़ को पहुँचाया जाए और मरीज़ को पहले धूप अगर धूप में है तो उसे सायेदार या ठंडी जगह पर ले जाएं वहाँ रख कर उसके जिसम को ठंडा करने की कोशिश करें जिसके लिए उसके कपड़े हटाएँ ठंडा पानी छिड़कें या तोलिया भुगो कर जिसम पर रखें पंखे या आइस पैक जो गर्दन बगल और रंग वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं उससे उसे ठंडा करने की कोशिश करें अगर मुमकिन हो तो ठंडे पानी में उसे गोता दिया जाए अगर मरीज़ होश में हो तो ठंडा पानी पिलाएँ और ये जो मशरूबात हैं अल्कोहल या कैफीन वगैरह इस किस्म की चीज़ से परहेज करें लेकिन अगर मरीज़ बेहोश नहीं बेहोश आ, होश में नहीं तो ऐसी सूरत में उसे खिलाने पिलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इससे उसका ज़्यादा नुकसान हो सकता है उल्टी आ सकती है जिस पानी अगर आपने दिया है तो वो किसी और जगह जा सकता है बेहोशी में तो ये उसका उसके लिए नुकसानदेह इलाज क्या है अगर आप हॉस्पिटल अभी दूर है आपके पास होम्योपैथिक मेडिसन होनी चाहिए एकोनाइट जो किसी भी बीमारी की इब्तदा में बहुत अच्छा काम करती है और एकोनाइट के बाद फिर अगर किसी को लू लग जाती है उसके बाद असरात आते हैं तो उनकी अलामत के मुताबिक उन्हें ग्लू नाइन नेट्रम बेलाडोना अनाकार वगैरह अपने मॉलेज के मशरे से दे सकते हैं अल्लाह ताला आप सबको गर्मी के बाद असात से महफूज रखे सेहत तो और सलामती वाली उम्र दराज अता करे आमीन